दोस्तों अगर पिटबुल और रोटविलर आपस में भिड़ जाएं तो जीत किसकी होगी? पिटबुल। दोस्तों आप यह तो जानते ही हो, पिटबुल को दुनिया का सबसे खतरनाक कुत्ता माना जाता है, लेकिन कुछ लोग यह नहीं जानते होंगे इसका खतरनाक नेचर इसे बांध कर रखने से होता है। वहीं इनके जबड़े काटते समय मांस में फंस जाते हैं, जिसे ये खुद भी नहीं निकाल पाते, जिस वजह से ये और भी गुस्सैल हो जाते हैं। रोटविलर। दोस्तों रोटविलर को पिटबुल से पहले दुनिया का सबसे खतरनाक कुत्ता माना जाता था। दोस्तों ये कुत्ते का शरीर काफी मस्कुलर और मजबूत होता है, वहीं इनके जबड़े भी काफी खतरनाक किस्म के होते हैं। अगर ये आपस में भिड़ जाएं तो इस लड़ाई में दोनों ही काफी जख्मी हो सकते हैं। अंत में ये दोनों ही मारे जा सकते हैं।